एक गरीब आदमी को ट्रेन से धक्का देकर उतार दिया गया क्योंकि उसके पास टिकट नहीं था। पूरे डिब्बे में लोग हंसने लगे। किसी ने कहा पैसे नहीं है तो ट्रेन में क्यों चढ़ा। वो आदमी चुपचाप नीचे उतर गया। ट्रेन आगे बढ़ गई और वो आदमी पटरी के पास खड़ा हुआ देखता रहा। उस दिन उसने कुछ नहीं कहा, बस अपने गाँव में वापस आ गया। अगले दिन से वो जंगल गया, वहाँ से मोटे बांस जैसे डंठल काट कर लाने लगा। पुराने पहिए, लकड़ी और रस्सी इकट्ठा करता। गाँव वाले रोज उसका मजाक उड़ाते, ये ट्रेन बनाएगा। लेकिन वो आदमी दिन रात मेहनत करता रहा। कई हफ्तों की कड़ी मेहनत के बाद गाँव के बाहर खड़ी थी ब्रॉन्ज और लकड़ी से बनी एक लंबी ट्रेन। लोग ट्रेन को देखकर हैरान रह गए। वो आदमी ट्रेन के सामने खड़ा हुआ और बोला, जिनको ट्रेन में बैठना है सब आ जाओ। गांव के गरीब, मजदूर, बच्चे सब उस ट्रेन में बैठ गए। ट्रेन धीरे धीरे पटरी पर चलने लगी। गरीब की मेहनत के लिए एक सब्सक्राइब जरूर कर देना।